इंसानों ने अपने कुत्ते और बिल्लियों को इतना ट्रेन कर दिया है कि वो अभी इंसानों की तरह सोचने और समझने लगते हैं। आइए इन 2 वीडियो को देखते हैं। दूसरा वाला तो कतई अमेजिंग है। तो इस वीडियो में एक आदमी अपने पेट्स को स्टिक के ऊपर से जंप करना सिखा रहा है। पहले बिल्ली जंप करती है, फिर कुत्ते की बारी, क्योंकि बिल्ली बहुत समझदार होती है ना। ये पेट्स हाथ के इशारे को समझती है और फॉलो करती है। अगर आपके पास भी पेट्स हैं तो कमेंट करके जरूर बताएं। इस वीडियो में 2 चिरकुट बिल्ली लड़ रही होती है और दोनों में से ये बहस हो रही होती है कि ज्यादा दूध तूने पी लिया। इतने में बिग बॉस की एंट्री होती है और दोनों के झगड़े को खत्म करवा देती है।